हेलो एवरीवन, आप लोगों को स्वागत है मेरे छोटे से वीडियो में। तो मेरा सुबह यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। मैं सुबह से शाम तक क्या करती हूँ आप लोगों को ये वीडियो में दिखाऊंगी। और मेरा नाम सुजाता है और मैं छोटा सा और सुंदर सी सिक्किम पर रहती हूँ। तो हमारा टेरेस से सब व्यू दिखता है सुबह का। तो फिर मैं घर के थोड़ा सामने बहुत बड़ा सा सीन अच्छा सा है, वहाँ पे जाकर मैं देखी। तो फिर उसके बाद वहाँ पे थोड़ा आनंद भी ले रही थी पीसफुल का। और फिर वहाँ पे मैं गई और फिर उसके बाद हमारा सुबह का दूध भी आया था, तो मैं इसको उबालने के लिए रेडी हो गई। सब लोगों ने खाना खा लिया था, मैं बाद में खा लूँगी करके मैं यहाँ पे काम के लिए स्टार्ट हो गई। और इसमें गर्म पानी उबलना पड़ता है, तो मैं रेडी कर रही हूँ। और पहले मैं सफाई करूँगी। और एक साल में मैंने बहुत सारे कुछ सीखी हूँ, जैसे कि लाइफ में रिश्ता बचाना हो, रिश्ता को आगे करना हो और ख़ुद को ही आगे करना हो, तो हमें कभी भी गिव अप नहीं करना चाहिए। ऐसा एक साल में मुझे बहुत सारे चीज़ ने मुझे एहसास दिलाया कि ये है वो है। मेरा हिंदी उतना अच्छा तो नहीं है, लेकिन मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ कि आप लोग अच्छे से अंडरस्टैंडिंग करें मेरा हिंदी को। और फिर उसके बाद थोड़ा काम तो करना पड़ेगा। यहाँ पे थोड़ा एक दो बर्तन था, मैं वो साफ़ करने के लिए रेडी हो गई। जा रहे हैं दुकान, है ना? हाँ बना ना। दुईटा गयो भए पनि दिनु नि। अब बनाउनु पर्छ नि त्यो त। रूम भी आ पहुँचे और मैंने जो लिया था वो मैंने रिजेक्ट कर लिया, क्योंकि ये फ्रिज में था तो गर्मी थोड़ा सा था, तो इसलिए मैंने दूसरा वाला चेंज किया। तो अभी ये दूध को निकालना पड़ेगा, क्योंकि मेरी दोस्त मुझसे मिलने के लिए आ रही है और उसको उबालना पड़ेगा। तो फिर उसके बाद मैं इतना गर्मी थोड़ा थोड़ा था, तो फिर उसके बाद मैं फटाफट से इसको गर्म करने लगी। उतना गर्म भी नहीं था, लेकिन जो थोड़ा थोड़ा मैंने काम किया था उसकी वजह से थोड़ा गर्मी बढ़ गई है। और सिक्किम में भी थोड़ा थोड़ा अभी अगर दिन में धूप लग गया तो इतना गर्मी हो जाता है कि फ़ैन नहीं लगाया तो मर जाएगा, टमाटर के जैसा हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे सफाई के लिए रेडी हो गई।
जब बारिश हो जाता है तो हमारे यहाँ सिक्किम में 2-3 दिन हो चुका है बारिश हुआ, तो इसीलिए मैंने एक दिन आगे इसको साफ़ किया था, फिर मुझे साफ़ करना पड़ा क्योंकि जो फ्लो है वहाँ पे इतना गंदगी दिख रहा था। तो फिर इतना बारिश होने के कारण भी बहुत गंदा गंदा दिखता है ना, तो इसीलिए मैं थोड़ा अच्छे से साफ़ किया क्योंकि मेरा दिन में कुछ काम ही नहीं रहता था। तो थोड़ा थोड़ा काम किया क्योंकि ज़्यादा सोच नहीं, अकेले बहुत सोचेंगे तो कुछ अपने आप को ही हानि हो जाएगा, इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा करके काम कर रही थी। और यहाँ पे देखिए ना, मैं दूध भी यहाँ पे कभी चल गई थी, तो अगर उमल के चला जाएगा तो पैसा का लॉस हो जाएगा ना। तो मेरे पास स्टैंड नहीं है ब्लॉग बनाने के, इसलिए बहुत सारे प्रॉब्लम है, इसलिए मैं कभी नहीं बनाती, कभी कभी बनाती हूँ लेकिन बहुत आलसी लगता है। लेकिन मैं कोशिश कर रही हूँ कि यह जो मेरा स्टैंड है ये हेल्प कर रहा है मेरे को स्टैंड। तो अभी दूध उबलने के लिए रेडी हो चुका है। तो क्या है ना कि हम नेपाली लोग ज़्यादा से ज़्यादा ये चूल्हे को यूज़ करते हैं, तो इसीलिए इसको भी साफ़ करना पड़ता है। चूल्हे में हम लोग बकरी के लिए खोले वगैरह उसको देना पड़ता है ना, वो रेडी करता है। सुबह का चाय और पानी रेडी करते हैं, इसीलिए थोड़ा थोड़ा यूज़ तो होना ही पड़ता है। तो अभी मेरा फ़िलहाल किचन पे काम नहीं है, ख़त्म हो चुका है, बाद में आएंगे सोचकर मैं बंद किया क्योंकि खाना भी तो खाना था सुबह का। तो हमारे की रूम पे वेंटिलेशन नहीं, इसीलिए बहुत गर्मी हो जाता है। तो मैं यहाँ पे पर्दे को अच्छे से बांध रही हूँ क्योंकि यहाँ से अच्छे से बाहर का हवा आए, इसलिए मैं यहाँ पे अच्छे से इसको बांध रही हूँ। तो मैं यहाँ पे रूम पे सफाई कर रही हूँ, और ये रूम को सुबह से शाम तक 4 बार नहीं तो 5 बार झाड़ू लगाना पड़ता है। तो फिर यहाँ मैं नहाने के लिए जा रही हूँ। बाहर बारिश होने वाला है। कपड़ा 1-2 कपड़ा था, मैंने टेरेस से लेकर आई, और फिर उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा डस्टबिन का मैला भी सफाई कर रही हूँ। यहाँ पे कोल्ड ड्रिंक्स का बॉटल इतना ज़्यादा हो चुका था कि बन ही नहीं पा रहा था, लेकिन मैं कोशिश करके भी उसको बांधने के लिए ट्राई कर रही थी। तो फिर उसके बाद मैं फ़्रेश होने के लिए चली गई, और वो इधर तो देखो। और फिर उसके बाद मैं फ़्रेश हो गई। फ़्रेश होते होते बारिश स्टार्ट हो चुका था, थोड़ा थोड़ा हो रहा था, उतना ज़्यादा भी नहीं। तो फिर मैं फ़्रेश होकर आ गई हूँ, तो टॉवल को मैं सुखाने के लिए उधर रख दिया हूँ। दीदी ने मुझे ये इयररिंग्स दिया है और ये बहुत सुंदर है। इसका कलर भी नहीं जाता, ये सिल्वर कलर में है, और इसका जो मोती है डायमंड के सेट के जैसा है। और ये मेरा इयररिंग्स का ये कलेक्शन है। थोड़ा गिफ्ट, 1-2 गिफ्ट है, और मैं कभी कभार लगाती हूँ। अभी मेरे को मन किया और मैं ये लगा रही हूँ वो घर पे बैठी। तो फिर उसके बाद मैं ये आप लोगों को दिखाने के लिए नहीं, मैं आज कंगन लगाने का मन किया मेरा। वो सिल्वर का कंगन था। यहाँ पे मेरा बहुत सारा कलेक्शन है। हाथ का, पैर का था वो छूट गया, तो लेकिन उसको बना रहे हैं मैं। तो फिर उसके बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ सिल्वर का कंगन, और मैं आप लोगों को ये भी दिखा रही हूँ कि ये मुझे गिफ्ट में दिया है, और ये हाथ का भी।
अपना अपना कपड़ा को मैं यहाँ पे साफ़ सुथरा करके ऊपर से टेरी से जो पहले लाया था उसको मैं अपने अपने दरस पे रख दे रही हूँ। ये मेरा है और ये दूसरा वाला मेरा पति देव का है, तो मैं अपने अपने दरस पे लगा दे रही हूँ। तो फिर उसके बाद ऐसे तरीका ले लिया था मार्केट से, तो मैं इसको अच्छे से भान भून कर अच्छे से बना रही हूँ। तो फिर मैं गई खाना खाने के लिए सुबह का। मैंने टाइम नहीं देखा लेकिन थोड़ा टाइम ज़्यादा हो चुका था, तो मैं यहाँ पे खाना खाने के लिए रेडी हो चुकी हूँ। और देखते ही देखते यहाँ पे बारिश स्टार्ट हो चुका है। तो फिर यहाँ पे मैं बाइबल स्टडी के लिए रेडी हो चुकी थी। ये आफ्टरनून का क्लिप है। यहाँ पे मैं आफ्टरनून में प्रेयर करने के लिए भी रेडी हो चुकी थी, क्योंकि आफ्टरनून में प्रेयर करना पड़ता है, सुबह करना पड़ता है और शाम को भी करना पड़ता है। तो बकरी को 1 बजे का घास देने के लिए मैं निकल गई। बाहर बारिश हो रहा था तो मुझे छतरी लेके जाना पड़ा। तो फिर मेरा दोस्त भी आ चुकी थी, तो हम यहाँ पे बैठकर चाय और जानमरी खाने लगे। फिर 2 भाई भी आए थे। पी लो गाइस। तो फिर देखते ही देखते 3 o'clock हो चुका था, तो मुझे ये बकरी को देना था। तो बारिश होने के कारण यहाँ पे कितना अच्छे से दिख रहा है। तो हमारे यहाँ पे रूम पे खेल रही है बेटी। तो फिर उसके बाद यहाँ बकरी के लिए आग जलाना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पे मस्कीटो जैसे कुछ आ जाता है। तो शाम के लिए यहाँ पे सब्जी बनाने के लिए रेडी हो चुकी हूँ। और यहाँ पे मेरा बड़ा भैया का बेटी कह रही थी कि मैं बनाऊँगी, तो मैं थोड़ा थोड़ा का उसको सिखा रही थी। तो फिर यहाँ पे वो राइस रेडी कर रही है। थोड़ा थोड़ा हमसे सीख रही है क्या करना है। उससे भी टाइम पास हो जाएगा और मुझे भी थोड़ा टाइम पास हो जाएगा। पता नहीं क्यों सब परेशान करते। ये 2 मुर्गी है, ये भी हम लोगों को परेशान करता है। रेडी कर दिया है, थोड़ी देर में पक भी जाएगा। अभी गर्मी के कारण इसे फ्रिज में डालना पड़ेगा। अगर नहीं डाला तो सुबह तक ये फट जाएगा दूध। तो इसीलिए सुबह तो चाय पीना पड़ेगा, इसीलिए हम यहाँ पे इसको फ्रिज में रख दे रहे हैं। और थोड़ा मैं सोची कि शाम के टाइम पर ये थोड़ा फ्रूट भी खा लेंगे। मैं और बेटी यहाँ पे इवनिंग टी पीने के लिए जा रहे हैं।
और मैं बना भी चुकी हूँ और हम दोनों यहाँ पे चाय पीने वाले हैं। शाम के टाइम पर सब रेडी हो चुका था। बस मजाले यहाँ फ्रुट छ आप लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग।